What really should have been relief for a common cold, for cough turned into a silent killer. A bottle of cough syrup, trusted, bought and given with care to children, is now sadly left behind graves instead of giggles. Families in Madhya Pradesh and Rajasthan are mourning the deaths of their children. Who killed these babies, these children? Was it negligence? Was it greed? Or was it both? Who is responsible? While we continue to ask these questions on India Today, let's take a look at this detailed ground report. उसकी याद हम कैसे भूल सकते हैं? मैं ये चाहती हूँ कि दोषियों को सजा मिले। उनको नहीं मालूम था कि हम ये दिन आज उसका मरण मनाना पड़ेगा। Who would have thought that a bottle of cough syrup could turn killer of kids? Young lives in Madhya Pradesh and Rajasthan are lost. The home of 3-year, 11-month-old Usaid is now filled with silence and sorrow. His father Yasin, an auto rickshaw driver, sold his vehicle to pay for his son's treatment, spending over 3.5 lakh rupees, but still unable to save the child's life. Yasin said that when his son fell ill on August 21st, he took him to a local doctor, as usual, who prescribed Coldriff cough syrup. After taking the syrup, Usaid's condition only worsened. तो यही सोच रहे थे कि उसको नॉर्मली फीवर आया है, इस वजह से हमने इलाज करवाया। अब ऐसा क्या मालूम था कि इतनी बड़ी बीमारी हो जाएगी उसको। उम्मीद बिल्कुल नहीं थी कि इतनी बड़ी बीमारी हो जाएगी। अब क्या करते हैं आप? मैं ऑटो चलाता था। ऑटो तो खैर बेच दिया इलाज के दौरान। कितना खर्चा हो गया इलाज में? 3.5 लाख रुपए समथिंग खर्चा हो गया। The child's mother and grandmother broke down while speaking about his upcoming birthday, where he would have turned 4. खिलौने उसके पापा आज ला रहे, थोड़ी देर में तोड़ के फेंक दिया। साइकिल बुलाया, उसको भी तोड़ के, और वो हैंडल ले लेके घूमता था। सब याद आती ना बहुत। सुबह उठ के मेरे को ही तो उठाता था वो। बहुत याद आती है, हर पल आती है। कोसती हैं आप उस घड़ी को जब आप अपने ये इसके लिए दवाई उसे दी थी? जी कोसते हैं हम खुद। अपने हाथों से जहर पिला रहे थे, अपने बच्चे को स्लो पॉइजन दे रहे थे। दिन ब दिन उसको मौत के मुंह में ढकेल रहे थे हम हमारे हाथों से देते थे। हमें नहीं मालूम था कि पॉइजन दे रहे हैं हमारे बच्चे को। ऐसा मालूम होता तो हम क्यों देते। Then there is 5-year-old Adnan. His father runs a small customer service center in Chhindwada's Parasia. He borrowed money from neighbors and friends but could not save his child. ऐसा गोद में लेके आए हो सब, मैंने अपनी औलाद को जरा नहीं जाता सर। ये हमारी तकलीफ हम जानते हैं सर कि हमारे साथ क्या बीत रही है। अब हम क्या बताया सर, रिजान नहीं कर पा रहे। हमारे बच्चे की एक ही चीज़ याद आती है सर, लेकिन हमको ये नहीं पता चला कि किडनी किस बेस में इन्फेक्शन हुई है। ये हमको पेपरबाजी से पता चला कि हम सिरप के चलते ये हुआ है हमारे बच्चे को। आप क्या एक्शन की मांग करते हैं सरकार से, क्योंकि आज मुख्यमंत्री भी यहाँ पे हैं? ये कि जो ऐसा रहा माफी मारे, उनको बुलडोजर चला दे रहा है, उनके घर तोड़ दे रहे। इनके घर क्यों सलामत है? इनके भी टूटना चाहिए, इनको बेदखल करना चाहिए। बुलडोजर चलना चाहिए, मतलब चलना चाहिए बुलडोजर, उनके घर में बुलडोजर चलना चाहिए। Shattered families are now seeking justice, asking who killed our kids. With Ravish Pal, Bureau Report, India Today.